हेलो गाइस, आप देख रहे हैं गेमर बॉय चैनल। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे COC यानी क्लैश ऑफ क्लैंस को इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर में। गूगल प्ले स्टोर में जाकर आपको सर्च करना है COC। मैंने पहले ही इसे इंस्टॉल कर लिया है, आपको इसे इंस्टॉल करना है। उसके बाद आपको गूगल प्ले स्टोर में सर्च करना है गूगल प्ले गेम्स। मैंने इसे भी पहले इंस्टॉल कर लिया है। आपको ये दोनों ऐप इंस्टॉल करना है। उसके बाद आपको COC को ऑन करना है। ऑन होने दीजिए। COC को ऑन करना है। फिर आपको ये सेटिंग्स में क्लिक करना है। फिर आपको ये जो गूगल प्ले साइन इन लिख रहा है उसमें क्लिक करना है। फिर आपको कोई भी जीमेल चूज करना है। करना है लॉगिन करने के लिए। मैं अपना पुराना वाला चूज करता हूँ। और ये आपका गूगल COC में आपका जीमेल साइन इन हो गया और आपका विलेज सेव हो गया। वेरी सिंपल। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल and like the video. Bye guys.